जय नारायण बच्चों, मैं आपकी हिंदी अध्यापिका सरिता मिश्रा। बच्चों, आपकी पाठ्य पुस्तक वसंत भाग 2 के पाठ 9 चिड़िया की बच्ची। आइए जाने इसका अगला भाग। अभी तक हमने पढ़ा था कि एक चिड़िया की प्यारी सी बच्ची माधव दास के कोठी में आकर इधर उधर फुदक फुदक कर घूम रही होती है। वे गुलाब के पौधे पे आकर बैठती है और माधव दास का मन उसके ऊपर आ जाता है। आज हम जानेंगे कि चिड़िया को ललचाने के लिए माधव दास ने क्या क्या प्रयास किए। चिड़िया को फंसाने के लिए माधव दास ने उसे तरह तरह के प्रलोभन दिए। उसने चिड़िया से सोने का सुंदर घर, मोतियों की झालर और पानी पीने के लिए सोने की कटोरी बनवाने की बात कही। उसने चिड़िया की बच्ची को कहा कि तुम्हारे लिए मैं सोने की कटोरी रखूंगा, उसमें तुम पानी पीना, तुम्हारे लिए सोने का घर बनवा के दूंगा। उस घर में, उस पिंजरे में खूब मोतियों की झालर लटकी रहेगी। उसने चिड़िया की बच्ची को अनेक प्रकार की अपनी जो और कोठियां हैं उसके विषय में बताना शुरू किया। उसने उसे बताया कि मेरे पास तो और भी बाग बगीचे हैं, दास दासियां हैं, तुम बहुत खुश रहोगी मेरे पास, तो तुम इसे अपना बगीचा ही समझो और जो मेरी और कोठियां हैं तुम उसमें भी आके विचरण कर सकती हो, घूम सकती हो। अब चिड़िया की बच्ची तो ऐसे ही टहलने घूमने निकली थी। अब वो घबरा गई कि माधव दास उससे ये किस तरीके की बात कर रहा है। उसने कहा, नहीं नहीं, मैं अपनी मम्मी की बच्ची हूँ, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे तो अपनी माँ के पास जाना है। माधव दास ने कहा, नहीं, मेरे पास तो बहुत सी कोठियां हैं, तुम कहीं भी रह सकती हो, तुम इस बगीचे को अपना बगीचा ही समझो। शाम ढलने को हो गई थी। अब चिड़िया की बच्ची और घबराने लगी। ये देखकर उसने माधव दास से कहा, यानी चिड़िया की बच्ची ने कहा कि मैं अपनी माँ के पास वापस लौटना चाहती हूँ। मुझे तुम्हारी कोई बात समझ में नहीं आती कि तुम मुझसे क्या कहना चाहते हो। मैं क्या करूँगी तुम्हारी कोठियों और बगीचे के बारे में जानकर। इस तरीके से चिड़िया की बच्ची बार बार अपनी माँ के पास जाने की जिद करती है और माधव दास को बताती है कि मेरी माँ के घर के बाहर, यानी कि घोंसले के बाहर बहुत सुनहरी धूप आती है। माँ मेरे लिए दाने लेकर आती है, मुझे दाने चाहिए, मुझे और कुछ नहीं चाहिए। मैं तो अपनी माँ की बच्ची हूँ, मुझे अपनी माँ के पास जाना है। मैं अपने भाई सूरज और उसकी धूप को ही जानती हूँ, मुझे सोने चांदी और महल से क्या लेना देना। चिड़िया की बच्ची कहती है, मुझे घास, पानी और फूलों की जानकारी है। तुम कौन हो? तुम मुझे क्या बताना चाहते हो? मैं कुछ नहीं जानना चाहती। अब चिड़िया की बच्ची इतना डर चुकी थी, शाम हो चुकी थी, उसे सेठ की बातें बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही थी। बच्चों, अगले वीडियो में हम जानेंगे कि किस प्रकार माधव दास चिड़िया की बच्ची को अपनी बातों में उलझाता है और पकड़ने का प्रयास करता है। क्या वह उसे पकड़ने में सफल होगा? इसे हम जानेंगे अगले वीडियो में। और जो इस पाठ का शेष भाग है उसमें। तब तक के लिए जय नारायण।